सोलापुरातील जागेबाबत वक्फ बोर्डाने केलेल्या दाव्याबद्दल उपमुख्यमंत्री अचंबित सोलापुरातील जागेबाबत उपमुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस अचंबित झाले आहेत गेली चाळीस पन्नास वर्षे त्या जागेवर राहत असलेल्या नागरिकांनी काय करायचं हा थेट सवाल त्यांनी विचारला आहे राष्ट्रीय वृत्त वाहिनी वालू मुलाकती हा विषय काढ़ला महाराष्ट्र में भी ये बहुत बड़े पैमाने पर हुआ है कई जगह पर सोलापुर जैसी जगह सोलापुर में जहां लोग बैठे हुए सालों से चालीस सालों से एक दिन में वक् बोर्ड ने सारी जमीन अपने नाम से कर ली और वो वो सारे बिचारे लोग अब बड़ी तकलीफ में तो ये सारी चीजें हर जगह हमको होती हुई दिखाई पड़ती है और विशेष रूप से कांग्रेस की सरकार ने उस समय जिस प्रकार से वफ के बिल में संशोधन किया उस संशोधन के कारण इस प्रकार की ताकत उन्होंने दे दी कि आपकी मेरी जमीन पर किसी भी दिन वो कोई एक डॉक्यूमेंट तैयार करते और उस डॉक्यूमेंट को दिखाकर अपना कब्जा कर लेते तो ये बहुत गलत बात है देखिए इसमें ट्रांसपेरेंसी होनी चाहिए और वो ट्रांसपेरेंसी लाने का प्रयास वक्फ का बिल यहाँ पर ला रहा है ठीक मोटी ही राज्यातील भगिनींच्या सन्मानार्थ महाराष्ट्र शासनाची मुख्यमंत्री माझी लाडकी बहीण योजना महाराष्ट्रातील प्रत्येक पात्र महिलेच्या बँक खात्यात दर महिना पंधराशे रुपये जमा होणार सन्मान बहिणींचा सन्मान महाराष्ट्राचा